बच्चों खराटे तो सबके घर में मम्मी पापा लोग लेते ही होंगे, है ना, सुने होंगे। बहुत लोग परेशान भी होते हैं। लेकिन बच्चों आप लोगों को पता है खराटे आते क्यों हैं? अच्छा बच्चों, जो खराटे का संबंध किससे किससे होता है? नाक, मुंह, जीभ, गला और श्वास नली। होता क्या है बच्चों, ये भाग हमने बताया, इनमें कंपन होता है सोते समय। तब क्या होता है बच्चों? खराटे उत्पन्न होते हैं, आते हैं। ठीक है, और आते क्यों है? क्योंकि बच्चों हम लोग जब सोते हैं ना, तो हम लोगों के ये जो हिस्से होते हैं शिथिल हो जाते हैं, मतलब सुस्त हो जाते हैं एकदम, है ना, और सिकुड़ जाते हैं, संकुचित हो जाते हैं। इसी वजह से क्या होता है बच्चों? खराटे आते हैं। और ये खराटों की समस्या क्या होता है बच्चों? मोटे लोगों में ज्यादा होती है और शिथिल स्थिल हो जाता है। देखो बच्चों, हम लोग ऐसे हाथ होते हैं तो हाथ ऐसे ही हो जाते हैं सोते समय, तो काफी इससे शिथिल हो जाता है। इसी वजह से क्या होता है बच्चों? खराटे आते हैं।